क्या आप जानते हैं 3 जगह झूठ बोलना जायज है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 3 मौकों पर झूठ बोलना भी जायज है। कौन से वो मौके हैं? चलिए जानते हैं। पहला मौका अपनी बीवी को खुश करने के लिए, जैसे तुम दुनिया की सबसे हसीन औरत हो, ताकि उसका दिल खुश हो जाए, लेकिन याद रहे मकसद प्यार बढ़ाना होना चाहिए। दूसरा मौका जंग के मैदान में, दुश्मन को धोखा देना जंग का हिस्सा होता है, सीधा साधा बनकर नहीं लड़ा जाता। तीसरा मौका 2 लोगों में सुलह कराने के लिए, जैसे एक को बताना वो तुम्हारी बहुत इज्जत करता है, चाहे ऐसा ना भी हो, ताकि दिलों में नरमी आ जाए और नफरत मिट जाए।